हेलो फ्रेंड, आप कैसे होंगे सभी लोग। मेरे हिसाब से सभी लोग अच्छे होंगे, खुश होंगे, मस्त होंगे। चलिए आज राजस्थान हाई कोर्ट के बारे में जो नोटिस आया है 27/5/2022 का, उसके ऊपर हम चर्चा करते हैं। ये राजस्थान हाई कोर्ट जोधपुर के द्वारा अभी ये जारी किया गया है 27/5/2022 को। इस नोटिस में इन्होंने क्लियरली मेंशन कर रखा है कि जो जो भी कैंडिडेट अभी प्रोविजनल क्वालिफाइड हुए हैं उनको स्पीड स्पीड एफिशिएंसी टेस्ट के लिए उनको बुलाया जाएगा। ये कहाँ बुलाया जाएगा, कब बुलाया जाएगा, इसका डेट इन्होंने फिक्स कर दिया है। ये 5/7/2022 से 7/7/2022 तक को जयपुर में राजस्थान स्टेट जुडिशियल एकेडमी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में होगा टाइपिंग टेस्ट। जो भी कैंडिडेट इसमें क्वालिफाइड हुए हैं उनका टाइपिंग टेस्ट 5/7 से 7/7 तक 2022 को होने जा रहा है। इसके लिए आपको अलग से इसके लिए आपको क्या राजस्थान हाई कोर्ट की जो फाइनल शेड्यूल था एडमिट कार्ड ऑफ द कैंडिडेट प्रोविजनल प्रोविजनल क्वालिफाइड प्रोविजनल क्वालिफाइड कंप्यूटर टेस्ट अपलोडेड सून। जो भी कैंडिडेट इसमें क्वालिफाइड हुए हैं जो एलिजिबल है उनके लिए जल्द ही एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाएगा। तो अभी कल इसका नोटिस आया था। ये जो राजस्थान हाई कोर्ट जोधपुर का जो नोटिस आया है, इसके अब कितने महीने बचे हैं आपके पास में। अब आज कितना तारीख, 27 तारीख हो गया, 28 तारीख हो गया। आज 28 के बाद में आपके पास पूरा पूरा एक महीना बचा है। एक महीने में आप जो भी अपना टाइपिंग का स्पीड है, मई जून जुलाई में तो आपका हो ही जाएगा। तो इससे अच्छा है कि आपके पास जो एक महीना है इसमें अपने टाइपिंग स्पीड के लिए अपना पूरा कंसंट्रेट करें और टाइपिंग स्पीड को जितना भी हो सके उतना इंक्रीज करें। इसके लिए आपको बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करनी होगी। और इसके रिगार्डिंग एक्चुअली क्या था कि अभी ये इसका नोटिस देने का राजस्थान हाई कोर्ट का नोटिस देने का ये भी रीज़न था क्योंकि अभी तक इस पे आरटीआई लगी हुई है। तो ये भी 100% श्योर है कि जो 194 वाले जो ओबीसी के कैटेगरी के कैंडिडेट हैं उनको भी अभी से टाइपिंग के लिए रेडी हो जाना चाहिए। और जो जैसे जनरल का 194 था और ओबीसी का 224 का टॉप था। तो अब ओपीसी वाली बात है, जब रिट लगी है जब रिट लगी है तो सीधी सी बात है, कोर्ट का फैसला है। कोर्ट का फैसला किसके पास जाएगा, सीधा सीधा कोर्ट का फैसला किसके पास जाएगा, कैंडिडेट के फेवर में जाएगा। तो कैंडिडेट को हम मेरा कहना यह है कि जो भी कैंडिडेट 194 तक हैं उनको टाइपिंग टेस्ट स्टार्ट कर देना चाहिए। कोर्ट का डिसीजन कभी भी आ सकता है। फिर आपको पता चले कि नहीं, हम पहले तैयारी कर ले तो हमारा हो जाता। इससे बढ़िया है कि आप लोग अपना टाइपिंग स्पीड टेस्ट के लिए पूर्ण रूप से प्रिपेयर रहे। यह 100% है कि रिज़ल्ट रिवाइज होके कभी भी आ सकता है। इसकी सुनवाई होगी, कोर्ट में सुनवाई होने के बाद रिजल्ट पब्लिश करने में इनको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा और ये तुरंत एफिशिएंसी या और टाइपिंग टेस्ट दोनों ही करा लेंगे। तो आपका मेरा यही है कि आप इस प्रजापति एजुकेशन चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। तो मेरे आपसे यही, आपको हमें कमेंट करके आप बताइएगा कि हमारा वीडियो आपको कैसे लगा। और हम आगे जो भी हाई कोर्ट की इन्फॉर्मेशन मिलेगी वो हम आपको इस चैनल के माध्यम से बताते रहेंगे। तो आप सभी से हमारा आग्रह है कि इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। थैंक यू, धन्यवाद, टेक केयर।